ਹੈਲੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵੈਲਕਮ। ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੀਤ ਪੰਵਰਾ ਦਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆਇਆਂ, ਵੈਲਕਮ, ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਜੀ। ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ ਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਰੇ ਖੂਬ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਸਾਡੇ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਣੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਤੇ ਫੀਡਬੈਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੇਣੀ ਨਾ ਭੁੱਲਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹਰ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਡਬੈਕ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਕਮੈਂਟਸ ਵੀ, ਤੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਆਰਜੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਲੀਜ਼ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਐਂਡ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੀ। ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੈਡਮ ਪ੍ਰਤੀਕਸ਼ਾ ਜੀ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅੱਜ ਵੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ। ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਤੋਂ ਆਪ ਫਿਰ ਸੇ ਆਪ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੌਰੀ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਮੈਮ ਸਿੰਧੇ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਵੈਲਕਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਮ ਆਪਕੋ ਫਿਰ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਸਟ੍ਰੇ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਤੋ ਆਪਨੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਫਿਰ ਸੇ ਟਾਈਮ ਨਿਕਾਲਾ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਲਈ ਹਮ ਤਹਿ ਦਿਲ ਸੇ ਆਪਕਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲਗਾ ਉਸ ਦਿਨ ਆਪਸੇ ਬਾਤ ਕਰਕੇ, ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸੇ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮੈਮ। ਤੋ ਜੈਸੇ ਮੈਮ ਆਪਨੇ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਆਪਸੇ ਬਾਤ ਕਰੀ ਥੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਰੋਤੋਂ ਸੇ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੇ, ਦਰਸ਼ਕੋਂ ਸੇ ਵੀ, ਕਿ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਮ ਨੇ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਅੱਛੀ ਬਾਤੇਂ ਬਤਾਈ ਥੀ, ਆਪਕੀ ਆਪਣੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਸੋ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਇਨਕਾ ਫਿਊਚਰ ਕਾ ਪਲਾਨ ਥਾ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਜ਼ਾਇਨਿੰਗ ਕਾ ਕੀਆ ਥਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹਮੇ ਬਤਾਇਆ, ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੀ ਹੈ। ਤੋ ਵੋ ਪੇਂਟਿੰਗ ਕਾ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ, ਹਮਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਨਕੀ ਧਿਆਨ ਸੇ ਸੁਣਾ। ਵੈਬਸਾਈਟ ਪੇ ਵੀ ਆਪ ਇਨਕੀ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈਂ, ਇਨਕਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਵੀ ਪੇਜ ਹੈ, ਉਸ ਪੇ ਵੀ ਆਪ ਇਨਕੋ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈਂ, ਲਾਈਕ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈਂ। ਆਪਕੋ ਕੁਛ ਜਾਨਣਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ, ਤੋ ਹਰ ਪੇਂਟਿੰਗ ਜੋ ਹੈ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਦਰਸਾਤੀ ਹੈ, ਤੋ ਆਪ ਉਸ ਪੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈਂ। ਤੋ ਆਜ ਵੀ ਹਮ ਮੈਮ ਸੇ ਕੁਛ ਐਸੇ ਹੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ ਜੋ ਹਮੇ ਜੋ ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ ਮੇ ਹਮੇ ਚਾਹੀਏ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਹਮ ਲੋਗ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਮੇ ਅਪਨਾਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਜ ਕੱਲ ਜੋ ਲਾਈਫ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਵਾਲੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੋ ਇਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇ ਹਮ ਬਾਤ ਕਰੇਂਗੇ। ਸੋ ਮੈਮ ਫਿਰ ਸੇ ਆਪਕਾ ਮੈਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਕੀ ਟੀਮ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਫਿਰ ਸੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਤੀ ਹੂੰ। ਤੋ ਮੈਮ ਜੈਸੇ ਹਮਨੇ ਆਪਨੇ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਹਮਸੇ ਬਹੁਤ ਸੀ ਅੱਛੀ ਅੱਛੀ ਬਾਤੇਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੀ ਥੀ, ਆਪਣੀ ਬੁੱਕਸ ਕੋ ਲੈ ਕੇ, ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਕੋ ਲੈ ਕੇ, ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਜੈਸੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇ ਬਾਤ ਕਰੀ ਥੀ, ਤੋ ਹਮ ਵੋ ਵੀ ਆਜ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਮੇ ਕਰੇਂਗੇ। ਤੋ ਆਪਨੇ ਜੈਸੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਕਿ ਜੋ ਹਾਰਮੋਨਸ ਕਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣਾ, ਜੇ ਸਭ ਬਾਤੇਂ ਵੀ ਆਪਨੇ ਮਾਰੇ ਸਾਥ ਉਸ ਦਿਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੀ ਥੀ, ਤੋ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਥੀ ਬਾਤੇਂ। ਤੋ ਮੁਝੇ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਸ਼ਰੋਤੇ ਉਹਨੇ ਹਮੇ ਦੇਖਾ ਸੁਣਾ ਹੋਏਗਾ, ਤੋ ਵੋ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਮੇ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਇਨ ਬਾਤੋਂ ਕੋ ਫੋਲੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇਂਗੇ। ਤੋ ਮੈਮ ਆਜ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਇਸੀ ਟੌਪਿਕ को आगे लेते हुए, हमने उस दिन कुछ मेडिटेशन को लेके कुछ बातें जो शेयर करी थी आपसे, तो मैं चाहूंगी कि आज भी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि जी मेडिटेशन है क्या, तो इसे कैसे करते हैं, तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं, तो प्लीज आप हमें जरूर बताएं इसके बारे में। मेडिटेशन का सही जब हिंदी में हम कहते हैं तो ध्यान, ध्यान और उसका मतलब है निर्विचार चैतन्य। जब हमारा मन, हमारा मस्तिष्क, हमारा दिमाग सब शांत हो जाता है, जब वहाँ कोई थॉट नहीं होते, कोई विचार नहीं होते, उस स्टेट को हम कहते हैं स्टेट ऑफ मेडिटेशन, निर्विचार चैतन्य जिसको आप कह सकते हैं। पर उस स्थिति में आओ कैसे आप, क्योंकि माइंड में ऑलरेडी इतना कचरा भरा हुआ है हमारा, सबका, दुनिया भर के कचरे हम इकट्ठे करते रहते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे माइंड को साफ करने की। तो आप माइंड को ऐसे समझ लीजिए जैसे एक लेक की तरह है, तालाब की तरह है, okay. उस तालाब को कैसे क्लीन किया जाए, okay. तो सबसे पहले उसे क्लीन करने के लिए हमें क्या होल करना पड़ेगा उसमें, तो पुराना सब पानी निकाल दिया जाए, ओके okay. तो पहला प्रोसेस हुआ, फिर okay. दूसरा उसमें नया और पानी ना आए तो उसके सब रास्ते बंद कर दिए जाए, okay. फिर तीसरी स्टेट आएगी, यदि हमें उसको सुखाना है पूरी तरह, तो सूर्य की किरणों का इंतजार किया जाए कि वो बचा हुआ पार्ट भी सूख जाए, सूख जाए, तब एक तालाब को आप सुखा सुखा सकते हैं। सेम माइंड की भी वो स्थिति है कि पहले तो हमें पुराना जो कचरा है वो निकालना पड़ेगा, बिल्कुल जी बिल्कुल। तो उसको एक थ्रू पैसेज दे दो आप कि वो निकल जाए, और सबसे वो तो हम बहुत इजीली दे सकते हैं कि पुराना निकाल दें, पर हम रोज के रोज नया कचरा भर रहे हैं उसमें, वो वाला होल हमें बंद करना पड़ेगा जहाँ से रोज नया कचरा आ रहा है। कुछ हम इंटरनेट के जरिए अननेसेसरली चीज़ें इकट्ठी कर लेते हैं, कुछ व्हाट्सअप से, कुछ फेसबुक से, जो हमारे लिए ज़रूरी भी नहीं है, वो भी हम किसी ने व्हाट्सअप देखा खोलेंगे देखेंगे और अननेसेसरली एक चीज़ हमने फीड कर ली, तो दिमाग हमारा भरता जा रहा है।
आपके लिए जो चीज़ ज़रूरी है, आपके मतलब की है, आपके काम की है, वो चीज़ लीजिए। एक तो नेगेटिव चीज़ें लेना बंद कर दीजिए बिल्कुल। जिन लोगों के साथ बैठ के आपको नेगेटिविटी लगती है या जो नेगेटिविटी की बात करते हैं, थोड़े समय के लिए देखिए उनसे आप संबंध दूर कर लीजिए, तो आपके अंदर एक अपने आप में शांति महसूस होगी। और जब उन्हें तीसरी स्थिति जो मैंने कही, जैसे सूर्य की किरणों का इंतज़ार करो, तीसरी स्थिति फिर आप ध्यान में कर सकते हो। ये तीनों ही स्थितियाँ बहुत ज़रूरी हैं। एक स्थिति से काम नहीं चलेगा कि आपने पानी निकाल दिया तालाब का और आने का रास्ता बंद कर दिया और फिर सूर्य की, तीनों ही स्थितियाँ ज़रूरी हैं। खाली सूर्य की किरणों से पानी नहीं सूख सकता, खाली पानी निकाल दिया आपने फिर भी नया पानी आता रहे तब भी नहीं सूखेगा तालाब। बिल्कुल। तो तीनों स्थितियाँ ज़रूरी हैं। तो सूर्य की किरणों का मैंने लास्ट में इसलिए रखा क्योंकि हम विटनेसिंग की स्थिति में जब आ सकते हैं, साक्षी भाव से किसी को देखना, मैं आपको घंटों देख सकती हूँ और कोई थाट नहीं आएगा मेरे अंदर, साक्षी भाव से देख सकती हूँ। बिल्कुल। पर वो सालों के, आप ये कह लीजिए इतने सालों से मैं मेडिटेशन कर रही हूँ, तो शायद मेरे लिए वो बहुत इजी हो गई है। पर जब किसी को शुरुआत से शुरू करना है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि बाहर का कचरा आना बंद कर दें पहले तो हम, और फिर अपनी सांस पे ध्यान दें। वो सबसे आप इजी माध्यम है कि हमारी सांस, कितनी बार आप देखोगे थॉट आएगा, सांस अंदर जाएगी और बाहर आएगी, उस बीच में भी थॉट आ जाएगा आपके अंदर। पर जब आप साक्षी भाव से देखते रहोगे कि सांस अंदर जा रही है बाहर आ रही, फिर एक फेज ऐसा आएगा सांस आएगी जाएगी, वो भी आपका कंसर्न नहीं रह जाएगा और वो साक्षी भाव आपका हो जाएगा। जैसे मैं आपको उस दिन भी बता रही थी कि कितनी भी भीड़ में बैठ के मैं साक्षी भाव में रह सकती हूँ, मुझे कुछ चीजें बाधर नहीं करती। कितने भीड़ में आप ले जाओ, कितना ही ट्रैफिक में ले जाओ, कितने ही क्राउड में ले जाओ, क्योंकि अंदर जब आप कनेक्ट हो गए हो तो बाहर की चीजें मैटर नहीं करती हैं। तो वो ध्यान की एक स्थिति होती है, निर्विचार चैतन्य की स्थिति होती है। फिर इसके लिए आप अलग अलग टेक्निक यूज कर सकते हैं। जैसे रात को सोते हुए आप लास्ट से याद करो कि सबसे लास्ट आपने क्या काम किया, उसके बाद क्या किया, और फिर सुबह तक आओ करते करते। और एक टाइम आएगा कि आपको लगेगा कितना आपने वेस्ट किया है सारे दिन में, ये भी नहीं करते तब भी चल जाता, ये नहीं करते तब भी चल जाता। ये 90% काम हम वेस्ट वाले कर रहे हैं। जैसे मैं कहती हूँ आज के दिन मैं सिर्फ एसेंशियल काम करती हूँ, सेमी एसेंशियल, नॉन एसेंशियल तो मैंने बहुत पहले ही छोड़ दिए थे, जो नॉन एसेंशियल नहीं है वो मैंने करने ही छोड़ दिए। सेमी एसेंशियल बहुत ज़रूरी हूँ तब कर लेती हूँ, नहीं तो सिर्फ जो मोस्ट एसेंशियल है वो करती हूँ। तो अपने लिए एनर्जी बच पाती है क्योंकि एनर्जी उतनी है, 24 घंटे उतने ही हैं आपके पास, आप कितना क्या कर लोगे। तो अपने ऊपर जब आप फोकस करने की बात कर रहे हो, मेडिटेशन तो टोटली आपके अपने ऊपर से, उसका दूसरों से कुछ लेना देना नहीं है। हम सोचें कि सोच के हमारे साथ क्या जाएगा मरने के बाद, तो हमारे अंदर इनर में जो हमारे परिवर्तन आए हैं वो साथ जाने वाला है, नहीं तो हम जैसे पैदा हुए थे वैसे ही मर जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। किसी दूसरे को तो फर्क पड़ता नहीं है, आप अपने आप को खराब कर रहे हो। जनरली हम लोगों की बहुत नेगेटिव चीज़ें ले लेते हैं, किसी ने गाली दी आपने गाली ले ली, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको लेना क्या है। बुद्ध की मैं एक कहानी यहाँ आपको बताना चाहूँगी। भगवान बुद्ध जब लेक्चर अपने देते होते थे, डिस्कोर्सेज होते थे, तो एक आदमी मिठाई का डब्बा लेके आया उनके पास कि ये मिठाई आपके चरणों में अर्पित करता हूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, हम तो अब जा रहे हैं रात को, तो मिठाई अब खाई भी नहीं जाएगी, तो आप इसको ले जाइए। फिर एक आदमी आता है, खूब गालियाँ दे जाता है, वो बुद्ध से सहमत नहीं हो रहे थे, तब भी बुद्ध का कोई रिएक्शन नहीं आया। तो आनंद उनका जो कज़न था जो उनके साथ पूरे टाइम होता था, उन्होंने कहा इतनी गालियाँ देगी आदमी और आपके चेहरे पे एक सलवट भी नहीं आई, एक सिकड़न भी नहीं आई। तो बोला पर मैंने तो ली नहीं। जैसे उस आदमी की मैंने मिठाई नहीं ली, अब वो क्या करेगा आदमी, घर जाके अपनी बच्चों को बीवी को खिलाएगा और बचेगी तो पड़ोसियों को खिला देगा। इसी तरह जो गाली जिसने दी, मैंने उसकी गाली नहीं ली, तो वो गाली उसके पास ही चली गई वापस। जब आपको कोई चीज नहीं लेनी है, वो आपने अपना दरवाजा बंद कर दिया, तो कहते हैं ना शटर डाउन कर दिया, तो आप नहीं लोगे वो चीज। तो हमें क्यों लेना नेगेटिविटी, 90% हमारा दिमाग क्यों खराब रहता है लोगों की नेगेटिविटी से, लोगों के कमेंट से, लोग क्या सोचेंगे उस बात से। बिल्कुल जी। यदि वो कंसर्न हम हटा दें अपने, तो हम वैसे ही मेडिटेटिव स्टेट में आ जाएंगे। बिल्कुल। अपने अंदर हमें परिवर्तन लाना है। कहते हैं ना कि आप परिस्थितियां नहीं बदल सकते पर मनस्थिति हमेशा बदल सकते हैं। आपके सामने ये परिस्थिति है, आपको एक जॉइंट फैमिली में रहना है, आपको एक पर्टिकुलर काम करना पड़ता है, वो परिस्थितियां तो हैं,
आपको करना है, पर आप अपनी मनस्थिति बदल सकते हैं, बिल्कुल जी बिल्कुल, खुश रह सकते हैं आप अपने अंदर, आप वो काम कर सकते हो जो अपने लिए आपको ठीक लगता है। और यदि 24 घंटे में से हम एक घंटा भी अपने लिए दे लेना, जो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, दिन भर नहीं आपको टाइम मिलता, तो सोने से पहले एक घंटा अपने लिए दे दीजिए, और उस एक घंटे में आप ध्यान की कोई प्रक्रिया करिए। बहुत एक्टिव मेडिटेशंस भी हैं, यदि आप फिजिकली बहुत फिट हैं, बहुत एक्टिव हैं, तो सबसे ज़्यादा ईजी चीज़ है क्योटिक ब्रीदिंग करना। क्योटिक ब्रीदिंग जब मैं कह रही हूँ, तो आप सिर्फ ब्रीदिंग को बहुत स्पीड के साथ सिर्फ एक्सहेल करें, इनहेल नहीं करें, इनहेल तो हम अपने आप कर लेंगे, बिल्कुल, एक्सहेलेशन करने से आपके अंदर की सारी कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी और आप वैसे ही लाइट महसूस करेंगे, बिल्कुल जी। तो ये छोटी छोटी टेक्निक्स हैं जो हम अपने ऊपर करें, तो पूरा दिन आनंदमय हो जाता है, और फिर आप जब खुश रहेंगे, आनंद की स्थिति में रहेंगे, तो काम की क्वालिटी बदल जाएगी, जो काम आप 10 मिनट में कर पा रहे थे वो 5 मिनट में होने लग जाएगा। तो मैम, आपसे बातें बड़ी इंटरेस्टिंग हो रही हैं हमारी। जैसे आपने हमें मेडिटेशन के बारे में अभी उसकी शुरुआत करी, आपने बताया हमें मेडिटेशन के बारे में कि उसको कैसे करना चाहिए, किन चीज़ों को हमें जो है अपने से दूर रखना चाहिए, बिल्कुल जी बिल्कुल, हमें उन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए कि जैसे नेगेटिविटीज जितना हम लोग दूर रखेंगे अपने से, उतना ही हमें जो है अपना ध्यान जो है मेडिटेशन में ज़्यादा लगेगा। अगर हम लोग इधर उधर की बातें, जो सामाजिक बातें, जैसे हमारा हमारा कल्चर ही ऐसा है कि हम लोग जो है नेगेटिविटी जो है ज़्यादा लेते हैं, किसने क्या बोल दिया, किसने क्या सेंड किया, किसने क्या, जैसे मैम ने बताया अभी कि हम जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक, ये चीज़ें अच्छी बनी हैं, इसको जूझ जो है अच्छे तरीके से करो, ना कि जो मतलब इसको कोई नेगेटिविटी के लिए यूज़ करो। तो ये जो मेरे को लगता है एक ये भी एक रूल अपना एक पार्ट है लाइफ का, कि ये चीज़ें जो आई हैं हमारी लाइफ में, इनका कहीं ना कहीं इफेक्ट भी होता है और साइड इफेक्ट भी होता है ना। तो हर चीज़ के, जैसे आप दवाइयाँ खाते हैं तो वो वाली बीमारी तो आपकी ठीक हो जाती है, पर कहीं ना कहीं कोई साइड इफेक्ट छोड़ जाती है। बिल्कुल जी। इसीलिए आपने डॉक्टर्स को देखा होगा, हमेशा साइड इफेक्ट कम करने के लिए भी एक दवाई साथ में वो दे देते हैं। बिल्कुल। फिर मल्टीविटामिन्स भी वो साथ में दे देंगे, क्योंकि उनको पता है कि जब खराब वाले वायरस आप बॉडी के मार रहे हैं, तो उसके साथ अच्छे वाले वायरस भी मर रहे हैं, तो फिर चीज़ों का तो असर आएगा ना, और स्पेशली नेगेटिव चीज़ों का तो हम जल्दी, क्योंकि हमारी नेचर में है ना नेगेटिविटी, जल्दी हम लेते हैं। बिल्कुल। पॉजिटिव, किसी की कोई बुराई कर रहा हो हम तुरंत मान लेंगे, पर किसी की कोई तारीफ कर रहा हो तो हम 10 जगह पूछेंगे, यार ये सही बात है या गलत है। बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि हमारी अपब्रिंगिंग वैसे है, और आज की बात नहीं है, ये हमारी बरसों की कंडीशनिंग है जो कई जन्मों से हमारे साथ चलती आ रही है। बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं तो उसमें स्टॉपेज लगाना पड़ेगा, हमें अपने अंदर चेंज लाना है। बिल्कुल। नहीं तो आप रोजमर्रे वाली जो जिंदगी जी रहे हैं वो जीते रहे, वही जीते रहिए। पर मैंने तो चेंज देखा है, लोगों को चेंज होते हुए देखा है, मैंने तो अपनी पेंटिंग के जरिए भी लोगों को चेंज होते हुए देखा है। चेन्नई में एग्जीबिशन थी मेरी इंडिया में, और एक स्पिरिचुअल हीलर मेरी एग्जीबिशन में आ गई, और एक पेंटिंग के सामने वो 15 मिनट तक खड़ी रही, तो मुझे लगा कि क्या हुआ, 15 मिनट तक खड़ी है देख रही, और जाते हुए मेरे को बोल गई कि मैं खुद लोगों को हील करती हूँ, स्पिरिचुअलिटी में बहुत आगे पहुँच चुकी हूँ, पर तुम्हारी इस पेंटिंग ने 15 मिनट में मेरे पेट के अंदर जो दर्द था 15 दिन से, वो 15 मिनट में हील कर दिया, तो कलर के कितने इफेक्ट हैं तुम्हारी पेंटिंग से पता लग रहा है। और फिर उन्होंने मेरे से परमिशन मांगी कि क्या मैं अपने जो उनके क्लाइंट्स थे, पेशेंट्स थे, उनको लाके पेंटिंग एग्जीबिशन में बिठा सकती हूँ। तो मैंने उनके लिए अरेंजमेंट्स कराया बिठाने का, फिर रोज़ उनके 10-15 क्लाइंट्स आते थे और उनको बिठाते थे, वो हील होके जाते थे। तो पहली बार मुझे खुद रियलाइज हुआ कि कलर्स भी इतने पावरफुल होते हैं कि वो हील कर सकते हैं लोगों को। उसके बाद मैंने और फर्दर रिसर्च की, मुझे पढ़ने का बहुत शौक है, और ओशो को सुनने का तो शौक है, ओशो ने सभी सब्जेक्ट्स पे बोला हुआ है। जब उनको मैंने सुना कि कैसे कलर्स में पावर होती है हील करने की, तो किस सेंटर की क्या बीमारी है वो उन कलर्स से हील होती है। समझ लीजिए आपका पेट खराब है, तो आप में या तो येलो कलर बहुत ज़्यादा है या येलो कलर की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है। ओके। इमोशनली आप डिस्टर्ब हैं तो ग्रीन कलर कम है या ज़्यादा है, वो आपको थोड़े टाइम में के ऑब्जर्वेशन से पता लग जाएगा कि ज़्यादा है या कम है, तो आप उस चीज़ को अवॉइड करिए यदि आपके अंदर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है। ओके। नहीं तो आप ग्रीनरी जाके देखिए, क्यों हम ग्रीन जगह में जाके खुश हो जाते हैं, क्योंकि वो बैलेंस कलर है हमारा, हार्ट सेंटर वाला जो सेंटर है वो फोर्थ सेंटर है जो बैलेंस है, 3 उसके ऊपर सेंटर है, 3 उसके नीचे सेंटर है,
तो ग्रीन कलर एकदम से बैलेंस कर देता है सारी चीज़ों को। जो लोग बहुत अच्छा नहीं बोल पाते हैं या जिनको कोई थ्रोट की प्रॉब्लम है तो उनको ब्लू कलर इस्तेमाल करना चाहिए। ब्लू कलर थ्रोट चक्र से रिलेट करता है। तो एक एक सेंटर का एक एक कलर है, और यदि उनकी बीमारी, और हर सेंटर की एक बीमारी है अपनी, हर सेंटर की अच्छाइयाँ हैं बुराइयाँ हैं, तो आप कलर से उनको हील कर सकते हैं। तो और सिंपली यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या है, तो सातों रेनबो वाले जो कलर हैं उनके एक एक आप सिल्क के पीसेस रखिए, 6 इंचेस बाई 6 इंचेस के, और उनको उन पोजीशन पे रख दीजिए। सबसे पहले रेड, फिर ऑरेंज, फिर येलो, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर इंडिगो और वायलेट। ये सातों रेनबो के कलर आप बिछा दीजिए और उस पर लेट जाइए। बैक बोन के साथ आपके सारे चक्र करते हैं, सातवां चक्र यहाँ तक आएगा। जैसे ही आप 15 मिनट तक लेटेंगे और आपको लगेगा कि आपकी बॉडी अपने आप हील हो गई। इन कलर्स की इतनी पावरफुल है, वो भी नहीं कर सकते हैं आप बीमारियां हटाने की जहाँ मैं बात कर रही हूँ, और अब क्योंकि आप हेल्दी बॉडी होगी तो मेडिटेशन के लिए बहुत इजी हो जाता है। बिल्कुल जी। कि आप नहीं तो फिर आपका शरीर यहाँ दुख रहा है, ये प्रॉब्लम है, तो आपका ध्यान वहाँ बार बार जाएगा। बिल्कुल। आप मार्केट में, कलरफुल मार्केट में एक चक्कर मार आइए, एक सूट की दुकान देखाइए, साड़ी की दुकान देखाइए, या वेजिटेबल मार्केट देखाइए। बिल्कुल। सभी कलर्स की वेजिटेबल्स हैं, या अपना फ्रिज खोल के भी देख लीजिए। ओके। सारे तो आपके, आपको पता लगेगा कि कलर्स कितना कुछ दे रहे हैं आप। मुझे इन सब चीजों की जरूरत शायद नहीं पड़ती क्योंकि मेरा तो 8 घंटे कलर्स के साथ कलर के साथ ही काम है। रोज डिफरेंट कलर्स से मैं पेंट कर रही हूँ, अपने आप ही आती हूँ, तो पैलेट पे मेरा अपने आप वो कलर घोल देती हूँ, मैं बना देती हूँ जिस कलर की शायद मेरी बॉडी में उस दिन कमी होगी, और फिर मैं सोचती हूँ अरे कैनवास पे मेरा ये कलर आ गया, तो पूरा दिन फिर मैं उस कलर के साथ आप काम करते हो। बिल्कुल जी, बहुत अच्छी बातें चल रही है मैम प्रतीक्षा जी के साथ। तो मैम से, जैसे मैम ने बताया कि जो लाइफ में कलर जो है मायने रखते हैं जी बहुत, सो अपने लाइफ में जो है जी कलर को भी जरूर अपनाएं। ये नहीं है कि बिल्कुल आपने सादे पेन है, जैसे बताया कि अगर कलर भी इफेक्ट करते हैं, जैसे मैम ने बताया कि हम लोग पार्क में जाते हैं तो ग्रीन कलर बैलेंस करता है, जहाँ हम लोग अगर हम लोगों को ऐसा कुछ फील हो रहा है तो अगर हम जैसे लाइक लेडीज को तो कपड़े की दुकानों में कलर्स देखते हैं तो वो कलर्स भी इफेक्ट करते हैं। तो अपनी लाइफ में कलर्स को भी जरूर अपनाएं, जैसे रेनबो का कलर बताएं मैम ने कि उसको कैसे कैसे बिछाना है, तो हम इस बारे में भी विस्तार से बात करेंगे मैम से कि हम वो कलर्स का कैसे कहाँ से ले सकते। जैसे हमारे पास घरों में तो अवेलेबल नहीं होते सारे कलर्स, तो हम कैसे अपनी लाइफ में इनको अपना सकते हैं, इस बारे में भी जरूर बात करेंगे। और मैं मैम से ये भी रिक्वेस्ट करूंगी कि आप प्लीज जो है हमारे जो दर्शकों को प्लीज कोई ऐसे टिप्स भी बताएं कि आज की जो लाइफ इतनी स्ट्रगल भरी हो रही है, इतनी स्ट्रेस हो रही है बच्चों को लेके बिजनेस को लेके, हर चीज में कहीं ना कहीं अपनी फैमिली रिलेशन भी खराब हो रहे हैं, तो बातें जो है हम लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं एक दूसरे की, तो मैम आप प्लीज हमारे दर्शकों को कुछ सिंपल टिप्स बताएं ताकि जो हम उन टिप्स को अपनी लाइफ में फॉलो करें, अपनाएं, चाहे वो रंग का हो, चाहे को मेडिटेशन का ही कोई अलग से हो, ताकि हम इजी जो ले सके इन सब बातों को। सब इनटॉलरेंस बहुत ज्यादा आ गई है, पेशेंस की बहुत कमी है लोगों में, क्योंकि हमारा फोकस हमेशा दूसरे है, कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में हम आ गए हैं, हमेशा कॉम्पिटिशन की बातें हो रही हैं, हमेशा कंपैरिजन हो रही है, उन सब से तो हमें हटाना पड़ेगा, उतना अपने ऊपर हर इंसान को काम करना पड़ेगा। आपको ये सेटिस्फेक्शन रखना पड़ेगा जो आप हो, आप बहुत अच्छे हो और आपका पोटेंशियल जो है वो आप कर रहे हो, सामने वाले का पोटेंशियल कुछ और है, वो कर रहा है, और हर आदमी का एक जैसा हो नहीं सकता है, हर आदमी को परमात्मा ने यूनिक बनाया हुआ है, दो इंसान भी एक जैसे हैं, तो हमें क्यों किसी और जैसा बनना है, हम अपने आप में जो है वो बहुत अच्छे हैं। यदि ये फीलिंग जिस दिन आपके अंदर आ जाएगी तो 90% प्रॉब्लम्स तो वहाँ खत्म हो जाएंगे। और जब मैं ध्यान की बात कर रही हूँ, स्टेट ऑफ नो माइंड की बात कर रही हूँ, तो उसमें हमें किसी चीज पे कंसंट्रेशन नहीं करना है, नहीं तो उस पे ध्यान लगाना हो जाएगा। ये निर्विचार चैतन्य की मैं बात कर रही हूँ, और ना कंटेम्पलेट करना है हमें उस बारे में, सिर्फ आप स्टेट ऑफ नो माइंड, निर्विचार चैतन्य, एक शांति भाव से शांत जगह में आप बैठ जाएं। मैं शांत इसलिए कह रही हूँ जगह में बैठने के लिए, क्योंकि जब धीरे धीरे फिर एक्सपीरियंस आएगा आपको, तो जब आप भीड़ में भी होंगे तब असर नहीं तब होगा, भी असर नहीं होगा। इनिशियली शुरुआत करने के लिए, जैसे आप बिस्तर पर रात को सो रहे हैं तो सोते हुए
आप नींद से 5 मिनट पहले भी पूरे दिन भर की चीजें देख लो और क्या क्या आपने बेकार के काम किए हैं, तो वो नहीं करने हैं कल से। इतना माइंड में हमें करना पड़ेगा, कितनी हमने फालतू की दिन भर बातें की हैं वो नहीं करनी है, वो एनर्जी सब आप सेव करेंगे अपने लिए जो आगे काम आएगी। बिल्कुल ना, बिल्कुल आपने ये सही बातें कही हैं कि जो एनर्जी अपने लिए जरूर सेव करनी। जैसे मैम ने बताया कि रात को सोते समय आपने जो भी दिन भर में बातें करी हैं की हैं उनमें से जो अच्छी बातें वो अपनाई, जो आपको लगा कि वो बात आपके लिए सही नहीं थी, तो उस बात को नेक्स्ट डे, जो नेक्स्ट डे आपका जो नेक्स्ट मॉर्निंग आएगी उसके लिए कोशिश करें कि उस बात को आपने जो है नहीं अपनी लाइफ में दोबारा अपनाना। प्लीज कैच कीजिए, नेगेटिविटी को जितना भी हो सकता है दूर कीजिए। जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल में नेगेटिव पर्सन है, जहाँ आपको जो नेगेटिव एनर्जी देते हैं कि आपका ये काम तो हो ही नहीं सकता, या ये नहीं होना, या ये आपने गलत कर दिया, तो मैम ने जैसे कहा कि उन लोगों को थोड़ा सा डिस्टेंस पे रखें ताकि वो आपकी नेगेटिविटी जो है बढ़े ना उस चीज को लेके। तो कोशिश करें कि जितने भी पर्सन आपको मिलते हैं दिन भर में, आपका कॉन्टेक्ट होते हैं, तो वो जो पर्सन आपके साथ बात कैसे करते हैं, वो पॉजिटिविटी को लेके बात करते हैं कि नहीं करते। अगर आपको लगता है कि ऐसे पर्सन हैं तो उनके साथ जरूर कॉन्टेक्ट कीजिए। अगर आपको वो नेगेटिव एनर्जी दे रहा है तो प्लीज उनसे जो है अपना थोड़ा सा डिस्टेंस रखिए, उनसे दूरियां रखिए, उनके साथ जो अपना वार्तालाप जो है कम करें। जो मुझे समझ में आया है कि जैसे मैं अपनी पर्सनल लाइफ में भी, मुझे भी मैंने भी थोड़ा सा जो सीखा है मैम से कि पॉजिटिविटी अपने अंदर ही है, लेकिन हमें उसको थोड़ा बाहर निकालने के लिए थोड़ी सी हमें अपनी इनर की जरूरत है। तो आप जरूर इस चीज को अपनी लाइफ में अपनाइए, क्योंकि पॉजिटिविटी बहुत जरूरी है अपनी लाइफ में, उसके बिना हम कुछ नहीं है। तो मैम आपसे कुछ हमारे अंदर ही है, जैसे हम अंदर जाते जाएंगे ना, एक एक लेयर के अंदर लेयर खुलती जाती है, जैसे आप अनियन पील करते हैं ना एक के बाद एक लेयर, ऐसे हमारे इनर वर्ल्ड की भी बहुत सारी लेयर्स हैं। एक लेयर देखेंगे आप, फिर उससे आप दूसरी लेयर देखेंगे, और आप अंदर के खजाने तक जब पहुंचेंगे ना, जब आपको बात समझ में आएगी जो मैं जिस ब्लिस की बात कर रही हूँ, जिस आनंद की बात कर रही हूँ, तो वो आपको भी आने लगेगा। फिर जो बंदा उसको जो करेगा, जो ध्यान में गहरा उतरेगा, तो उसको आनंद आने लगेगा, फिर उसका कंसर्न नहीं रह जाता दूसरों के लिए। तो मैं तो सिर्फ शेयरिंग के लिए ये सब बातें करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है जो चीज मुझे मिल गई है तो दूसरों को भी मिल जाए, भी मिले, तो इससे ज्यादा खुशी क्या होगी कि आप एक पूरे जगत को जैसे खुश देख पाऊँ, एक पीसफुल एटमॉस्फेयर में रह पाऊँ। हम दूसरों के लिए झगड़ रहे हैं हमेशा, आप देखो ना, झगड़ा दूसरे के लिए है। बिल्कुल जी, जो भी ले रहे हैं हम प्रॉब्लम दूसरों की ले रहे हैं, दूसरों की प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हैं क्यों? पहले अपने आप को देख लो, अपने आप को सुधार लो। मेरा बस सबसे बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट है ये कि फोकस पहले अपने ऊपर कर लो एक बार। तो मैम आपसे हम लोग आपसे बहुत अच्छी बातें करी हैं हमने, तो मैं अपने दर्शकों को कहूंगी कि मैम से हमने बहुत ही आज मेडिटेशन को लेके बातें करी हैं। तो जो भी हमारा जे एक मैम से बात करने का एक मकसद था, वो यही था कि हम जो है अपने जो दर्शकों को अपनी जो लाइफ, जिनकी भी बहुत स्ट्रगल से चल रही है आजकल, जो है बहुत टेंशन भरी लाइफ हो चुकी है, चाहे किसी के पास पैसा है चाहे नहीं है, लेकिन लाइफ में जो ये चल रहा है तो बहुत ही लोग इससे अपसेट है। तो मैम से बात करने का ये एक मेन मकसद यही था कि अगर हम लोग मैम की बातों को, मेडिटेशन को, या नेगेटिविटी को, जैसे भी रंगों को अपनी लाइफ में अपनाएं, तो मुझे लगता है कि हम भी अपनी लाइफ में जी टेंशन्स ये बहुत कम कर सकते हैं। तो कोशिश यही करें कि आप पॉजिटिविटी को लेने की कोशिश करें और नेगेटिविटी को जो है साइड पे करने की कोशिश करें। तो जाते जाते मैं मैम से ये भी कहूंगी कि प्लीज आप हमारे दर्शकों को, हमारे सुनने वाले जो श्रोते हैं, उनको भी प्लीज जरूर बताएं, कुछ मैसेज दे के जाएं कि जो हम भी अपनी लाइफ में इन सब बातों को अपना सकें। मेरा एक ही सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अपने लिए समय दें, सब लोग, चाहे 10 मिनट दें आप, 10 मिनट में जो परिवर्तन देखेंगे अपने अंदर, फिर आप 20 मिनट देना शुरू करेंगे, फिर 1 घंटे तक यदि आ जाए तो नथिंग लाइक इट, फिर आप देखेंगे 23 घंटे के काम की क्वालिटी कितनी बदल जाती है, घर का एनवायरनमेंट कितना बदल जाता है, और बच्चों के लिए खासकर, हाँ जी, आप उनके इनर के पोटेंशियल को आप देखिए, जिस बच्चे के अंदर जो पोटेंशियल है उसको बढ़ावा दीजिए, ना कि पड़ोसी का बच्चा,
या दोस्त का बच्चा क्या कर रहा है, मेरे बच्चे को भी वैसा बनना है, उसको एक कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड से हटाना पड़ेगा। उसके अंदर की चीजों को आप बढ़ावा दीजिए, प्रोत्साहन दीजिए, उसके लिए चीजें अवेलेबल कराइए। तो बहुत बिल्कुल मैम, आपने बहुत ही अच्छी अच्छी बातें करी हैं आज हमारे साथ। उस दिन भी आपने हमारे साथ अपनी डिज़ाइनिंग को लेके, अपनी बुक्स को लेके, अपनी पेंटिंग्स को लेके हमारे साथ बहुत ही अच्छी अच्छी बातें शेयर करी हैं, और आज भी आपने मेडिटेशन के ऊपर हमारे साथ बहुत ही अच्छी बातें, रंगों को लेके बहुत कुछ बताया हमारे दर्शकों को। मैं तो अपने ज़िंदगी का बेस ही मेडिटेशन मानती हूँ, कि मेडिटेटिव एटमॉस्फेयर में रही हूँ, खुद मेडिटेशन किया हुआ है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स मैंने अपने ऊपर आजमाई हुई हैं, तो आज जो मैं हूँ मेडिटेशन या सारा क्रेडिट मैं मेडिटेशन को देती हूँ। तो हम फिर से मैम आपका एक बार फिर से तह दिल से धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है आपको फिर से एक बार वेलकम भी कहती है और फिर से धन्यवाद भी करती है कि आपने अपना कीमती समय जो हमें दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका। थैंक यू सो मच, मुझे भी बहुत अच्छा लगा ऑस्ट्रेलिया में दर्शकों के साथ मिलकर बात कर। थैंक यू मैम, थैंक यू जी। आसो वेलकम बैक जी, आवाज ऑस्ट्रिया रेडियो सुन रहे थे, देख रहे सारे ही दर्शकों ते श्रोतियों फिर तो जी आया आखदी हाँ। तो मैं कहना चाहनी हाँ कि तुसी साडे फेसबुक पेज ते आवाज ऑस्ट्रिया दी नाम ते जिहड़ा तुसी जरूर फीडबैक दिया करो ते लाइक करया करो, ते तुसी सानू सुनदे हो सानू सारे फीडबैक जिहड़ी मिलदी आ उहदे लई तुहाडा तहे दिलों असीं धन्नवाद करदे हाँ जी। तो हुण जिहड़ा साडा मेन मकसद सीगा मैडम प्रतीक्षा जी नाल गल करन दा, ओह जिहड़ी डेली रुझावें दी जिंदगी है, चाहे वह इंडिया है तो चाहे वह ऑस्ट्रिया है, चाहे वह किहड़ी भी कंट्री है, जिस सब दी लाइफ जिहड़ी आ बहुत ही बिजी चल रही है ते बहुत ही स्ट्रैस भरी चल रही है, इन्हां नाल अपना गल करन दा यही मकसद सीगा कि आपां अपनी लाइफ नूं अगर छोटी जिही कोशिश दे नाल थोड़ा जिहा आसान बना सकीए ते आपां नूं जरूर उह चीज़ां नूं अपनाना चाहीदा आ। जिदां कि मैडम ने दस्सिया कि रंगां दी बड़ी अहमियत है अपनी लाइफ दे विच, ते आपां नूं जिहड़ा दूजिआं दीआं गल्लां घट सुणनीआं चाहीदीआं ने, पॉजिटिविटी जिदा कह लो आत्म विश्वास ज़्यादा बनाना चाहिए आ। सो ये गल्लां जिहड़ियां है लाइफ च बहुत ही मायने रखदियां ने, ते तुसी भी प्लीज़ अपनी लाइफ च जे अज तुसी 100% एपीसोड देखोगे ते जे तुसी 1% भी इहदे च कोई अपनी गल अपनी लाइफ च अपनाओगे तो सानू बहुत ही वधिया लगेगा। प्लीज़ इस एपीसोड नू देख के सानू फीडबैक जरूर दिओ कि तुहानू किस तरह का लग्या है मैडम जी नाल गलबात करना, ते असीं एक वारी फिर तो थैंक यू कहने जी प्रतीक्षा मैडम दा जिहड़े साडे स्टूडियो च आए, साडे नाल गलबात कीती ते सानू अपना कीमती समां दित्ता। सो इन्हां के कहिंदे आ जी इजाजत चाहुंदी आ, सो मिलते हैं जी फिर आपां तुहाडे नाल, फिर तो सत श्रीकाल मैम जी, नमस्ते, आपका फिर से धन्यवाद जी, ओके जी, शुक्रिया, धन्यवाद करना चाहती हूं। थैंक यू मैम, थैंक यू।